गुड इवनिंग चूतियों। आज मुझे ठंड लग रही है, इसलिए मैं अंगों का प्रदर्शन नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि मुझे हल्की फुल्की ठंड लग रही है। 15-20 दिन हो गए हैं, एक बार भी सूरज के ढंग से दर्शन नहीं हुए। मेघनाथ गांड मारने पर तुला हुआ है सूरज साहब की। तो मुझे जुकाम हो रहा है। जुकाम के दो तीन गैजेट होते हैं, जैसे एक गैजेट ये था होता है जो बच्चे बचपन में यूज़ करते हैं। मम्मी ऑल पिन लेकर आना, ऑल पिन लेकर आओ। जब मैं छोटा बच्चा था तब फोटो तो नहीं है मेरे पास ऐसी कोई ऐसे लगी हुई हैंडकरचीफ, बट मैंने देखा है छोटे बच्चों को हैंडकरचीफ लगा कर ऐसे। तो बचपन से मेरी नाक बहती आ रही है। तो ये जो गैजेट है इसको बच्चे यूज़ करते हैं, ऐसे कहीं पे लगाते हैं शर्ट वर्ट के ऊपर, और फिर जब नाक बहती है तो इसको ऐसे करके ऐसे करते हैं, ऐसे। तो ये तो हो गया बच्चों वाला। जैसे बाबा होता है ना, बाबा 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 ब्लैक शीप वाला बाबा नहीं, बाबा बेबी वाला बाबा। बाबा बेबी वाला जो बाबा होता है, वो वाला बाबा जो होते हैं छोटे छोटे बाबा, बाबा बेबी, बाबा बेबीज, वो इसका यूज़ करते हैं नाक जुकाम में। और कुछ लोग इसका भी यूज़ करते हैं। इसके अंदर मैंने भरी है अजवाइन, अजवैन, अजवाइन। उसको इंग्लिश में कुछ बोलते हैं बिशप्स वीड। तो इसका जो हिट होता है ना, इसके जो वेपर्स होते हैं वो जब नाक में हिट करते हैं तो अच्छा लगता है। आह, इसमें गांजा गुंजा चरस चुरस नहीं है। दिस इज बिशप्स वीड, ऑल्सो नॉन एज अजवाइन। फू। तो जो मैं कह रहा था वो मैंने कह दिया, क्योंकि कभी कभी बोलते बोलते भूल जाता हूँ मैं। और ये आदत जो है ना मेरी इसलिए नहीं है क्योंकि मैं राजस्थान से बिलोंग करता हूँ या फिर मेरे को अच्छा लगता है ऐसा करना, बट क्या है जब बाल बढ़ जाते हैं ना तो बालों की टेक केयर करनी पड़ती है। तो बाल जो होते हैं मूछ वाले उनको थोड़ा सही से रखना पड़ता है, वरना क्या है, कभी नाक में घुसते हैं, कभी होठों के अंदर घुसते हैं। इसलिए जब मैं खाना खाता हूँ तो मुझे इसका यूज़ करना पड़ता है। जैसे एक बाइट खाऊंगा फिर मेरे को उसे ब्रश करना पड़ता है, फिर वापस ऐसे करना पड़ता है। तो बाल रखना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बालों को मेंटेन करना बड़ी चीज़ है। हाँ, तो फ्रॉम दिस बाबा टू दिस बाबा एंड आज मैं कपालभाति प्राणायाम करूँगा, ऐसे ऐसे वैसे वैसे। बट मेरा नाक बंद हो जाती है बार बार, तो मैं अनुलोम विलोम नहीं कर पाता। और अनुलोम विलोम करते करते कभी कभार क्या होता है, मेरे मूंछ के बाल मेरे नाक में घुसते हैं और गुदगुदी मचती है, तो मैं अनुलोम विलोम नहीं कर पाता। तो मैं सिर्फ कपालभाति ही करता हूँ। तो कपालभाति प्राणायाम मैं चालू कर रहा हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36 36 ईयर्स का होने वाला हूँ मैं कुछ ही दिनों में। तो
जुकाम होने से काफ़ी प्रॉब्लम होती है कभी कभी, इसलिए मैं बचपन में मेडलर खाया करता था। फिर मैंने सेट्रिजिन खानी चालू करी, फिर मैंने छोड़ दिया कोई भी दवाई खाना, क्योंकि जुकाम तो आता जाता रहता है। कभी कभी मन करता है कि है ना इंग्लिश मेडिसिन की किसी बड़े सर्जन के पास जाऊं और बोलूं कि ये नाक के जो लोथड़े हैं जहाँ पर हवा फंसती रहती है उसको फेंक के काट काट के फेंक दो सर्जरी करके, और कुछ बढ़िया अच्छा आइटम लगाओ, भले ही मेटल लगाओ या फिर प्लास्टिक लगाओ या रबड़ लगाओ, जिससे ये जो नाटक है ये हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। बट उसके लिए बहुत सारे पैसे चाहिए, पैसे पैसे इंटू 100 वाला रुपया और तो मेरे पास अभी नहीं है। बाकी अगर बाई चांस मेरा किसी ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस में सिलेक्शन हो गया तो मैं रिसर्च करके इंसान की बॉडी को गैजेट में कन्वर्ट कर दूंगा। वैसे तो इंसान की बॉडी खुद ही गैजेट होती है, बट फिर भी हाइब्रिड बना दूंगा इंसानों को। ऐसा एक बटन लगाऊंगा कि बटन दबाते ही सारा का सारा जो ब्लैडर फ्लश हो जाए, सारा का सारा इंटेस्टाइन क्लियर हो जाए। ऐसे एवरीथिंग इज पॉसिबल। बटन दबाते ही सारे के सारे जो लिम्फ फ्लूइड होता है वो क्या बोलते हैं फ्लश हो जाए और बॉडी रिलैक्स हो जाए। कुछ ऐसा बहुत कुछ कर सकते हैं, स्कोप बहुत है। तो ये 2 टके का जो मांस का लोथड़ा है डिचुक डिचुक, ये बहुत शानदार आइटम होता है, तो इसको कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। हाँ, तो मशीन और इंसान का जो कॉम्बिनेशन है वो शानदार होता है, होगा फ्यूचर में। मैंने तो सोचा है कि है ना इलोन मस्क ने जो ह्यूमेनॉइड रोबोट बनाया है, ह्यूमेनॉइड रोबोट इलोन मस्क का जो है, उसको जापान के जो सेक्स डॉल इंडस्ट्री है उसका चमड़ा पहना दे। तो मतलब इधर इलोन मस्क का ह्यूमेनॉइड रोबोट, इधर जापान की सेक्स डॉल की इंडस्ट्री, उन दोनों को क्लब करें तो ह्यूमेनॉइड रोबोट जो है वो इंसानों के जैसे दिखने लगेगा, तो अच्छा लगेगी। उसके बाद फिर उसका जो दिमाग है सॉफ्टवेयर, उसमें है ना गूगल का सर्वर से भी बेटर सर्वर लगा दो, जिस सर्वर के साथ में सारा का सारा डेटा है ना, और सारा का सारा पॉजिटिव डेटा है ना। और फिर उसको बोल दो कि यू हैव टू टेक ऑर्डर्स, तो है ना मतलब क्या बोलते हैं इन्फानाइट ऑर्गेजम्स वाली फीलिंग दे सकती है कोई ह्यूमनॉइड रोबोट। मर्दों को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़े, मर्द आराम से लेट जाए और क्या बोलते हैं जैसे औरतों के होता है ना, औरतों के क्या है अगर वाइब्रेटर डेल्टो लगा के ऑन कर दो तो अपने आप मजा आ जाते हैं और फिर इंसान आनंद लेते लेते शरीर छोड़ के बाहर निकल जाता है और फिर जो करना होता है उसको करता है। बट क्या है मर्दों को थोड़ा दिक्कत है, मर्दों की दिक्कत इसलिए है क्योंकि जगन्नाथ भगवान की पूजा करनी पड़ती है, वो भी खुद के लिंग को खुद के लिंग का मंथन करते हुए जगन्नाथ भगवान को याद करना पड़ता है, अपना हाथ जगन्नाथम। तो क्या है ना मज़ा नहीं आ पाता है, कंप्लीट एक्सटेसी फील नहीं हो पाती है, बिकॉज ऑल द बॉडी पार्ट्स में से जो एक बॉडी पार्ट होता है हैंड, हस्त, ये हस्त योग होता है, हस्त योग। एक होता है हठ योग, एक होता है हस्त योग। तो ये हस्त योग होता है जिसमें इंसान खुद के लिंग का मंथन करता है, समुद्र मंथन नहीं करता है, लिंग का मंथन करता है, और फिर उसमें से विचित्र वीर बाहर निकलता है, विचित्र प्रकार का वीर बाहर निकलता है। और इंसान का खोपड़े के अंदर कुछ डोपामीन, ऑक्सीटोसिन और कुछ होते हैं, लव हार्मोन्स होते हैं, कुछ अच्छे हार्मोन्स होते हैं, वो रिलीज होते हैं, तो इंसान की बॉडी को अच्छा लगता है और फिर इंसान रिलैक्स होकर सो जाता है। बट फिर भी ये जो हस्त योग है ये बड़ा डिफिकल्ट होता है इसको। तो इसमें मैंने कहा कि ऐसा कोई ह्यूमनॉइड रोबोट जिसकी चमड़ी हो जापान की सेक्स डॉल्स की, और उसके पास दिमाग हो आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट, और उसका बैकअप हो पूरा का पूरा, उसको इंफॉर्मेशन का बैकअप हो पूरा का पूरा गूगल का सर्वर, गूगल याहू का जितना भी है। तो क्या है ना मतलब मर्दों को वो मिल जाए, क्या बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं, कुछ शानदार आइटम, नाम नहीं किया रखा मैंने अभी। मैंने उसको बोला था, इलोन मस्क को मैंने बोला था कि जापान की सेक्स डॉल इंडस्ट्री के साथ क्लब करो और एक शानदार दिखने वाली ह्यूमनॉइड रोबोट बनाओ, फिर उसको अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी डालो और फिर उसको भेजो मेरे पास। हाँ, तो जो भी है
हाँ, तो करते हैं अब प्राणायाम। प्राण के आयाम। प्राण। प्राणा। प्राणा। प्राणा से याद आया राणा। और राणा से याद आया राणा टिग्रीना। हाँ, राणा टिग्रीना नाम का एक लौंडा है। एक नहीं है, बहुत सारे लौंडे होते हैं राणा टिग्रीना नाम के लौंडे, जिनको हिंदी में बोलते हैं मेंढक, है ना। तो जो मेंढक होते हैं उनकी जीभ बड़ी लंबी होती है, ऐसा सुनने में आया है। हो सकता है कि बगलामुखी देवी ने मेंढकों की जीभ खींच खींच के लंबी कर दी हो। मेरे को भी चाहिए यार। मैंने अभी सुना, कल परसों तरसों नरसों, कुछ हजार करोड़ घंटे पहले मैंने ये बात सोची थी, सुनी थी, जब पढ़ी थी मैंने, कि एक खेचरी मुद्रा नाम की एक टेक्निक होती है। उसमें जो जीभ होती है उसको इंसान धीरे धीरे खींचता है, धीरे धीरे खींच खींच के लंबा करता है। उसके बाद फिर उसको घुमा के अपने खुद के नाक के अंदर घुसेड़ के, कोई एक जगह होती है वहाँ पे पिंच करता है, तो वहाँ से डीएमटी रिलीज होता है, आनंदामाइड। तो हाँ, जैसे मेंढक की जीभ बड़ी लंबी होती है, ऐसे मैं भी चाहता हूँ अपनी जीभ लंबी करना। बट कोई गैजेट और इक्विपमेंट खरीदना पड़ेगा, या तो मार्केट से या फिर कुछ बनाना पड़ेगा। ये एक जीभ को खींचना पड़ता है ना, सुनने में आया खींचने इसको। योगा। किसी को टंग योगा आता हो तो बताना मेरे को टंग लंबी करनी है अपनी। मेरे को टंग ट्विस्टिंग, टंग लिकिंग, टंग टॉर्नेडो नहीं करना, टंग लंबी करनी है ना। तो किसी को पता हो टंग योगा तो बताना मेरे को, क्योंकि हाथ से खींचने में दिक्कत आती है। तो कुछ तो करूँगा मैं, इसको टंग को खींचकर टंग को लंबा करूँगा, फिर खुद की टंग से खुद ही को ऑर्गेज़म दूंगा। उंगली करूँगा, मतलब उंगली जैसे ये होती है उंगली, ऐसे टंग भी एक उंगली होती है, ठीक है। जैसे बचपन में ऐसे करते थे ना, ऐसे ऐसे वैसे जो है मुंह के अंदर एक होती है बड़ी टंग, एक होती है छोटी टंग। तो छोटी टंग तो होती है वो एपिग्लोटिस, जिसमें वो अरेबिक लेटर्स की फीलिंग आती है, वो अलग चीज़ है। ये जो बड़ी वाली जीभ है जिसको बगलामुखी देवी खींचती है कभी कभार, तो ये जो जीभ अगर लंबी हो जाए तो इस जीभ को ऐसे अंदर ही घुसेड़ के अंदर ही अंदर ऐसे ऊपर कहीं पे ऐसे पिंच करते हैं तो आनंदामाइड रिलीज होता है, यार सुनने में आया है। आनंद, परमानंद, मोक्ष मार्ग। मोक्ष मार्ग कहीं अंदर अंदर होता है, कहीं मोक्ष का मार्ग। ऐसे ऐसे उंगली नहीं करते, जीभ से उंगली करते हैं जब उस जगह को, तो वो जगह ऑर्गेज्म फैला देती है पूरी बॉडी में। तो मेरे को फील करना है खेचरी मुद्रा वाला ऑर्गेज्म। तो वैसे तो क्या है, टंग योगा करने वालों की हो सकता है जीभ लंबी हो जाती हो, कि हो सकता है कि है ना, टंग लिकिंग, ट्विस्टिंग एंड टॉर्नेडो करने के साथ साथ टंग बाइटिंग एंड टंग खींचिंग भी करते होंगे लोग। मेरे को पता नहीं, मैंने देखा नहीं आज तक किसी भी पॉर्न मूवी में मैंने टंग खींचिंग नहीं देखा। तो ये इलोंगेटेड जो टंग होती है ये कई काम का आइटम होता है। इलोंगेटेड टंग ओरल सेक्स में भी काम आ सकता है कि जितनी लंबी जीभ होगी उतने अंदर तक इंसान टंग मसाज दे सकता है वेजाइना में। बट फिलहाल तो मैं अपने आप को मसाज देना चाहता हूँ, अपने आप को ऑर्गेन देना चाहता हूँ वाया खेचरी मुद्रा। तो किसी को पता पड़े कि जीभ कैसे लंबी की जाए तो बताना मेरे को। बस बाय, आज के लिए इतना ही काफ़ी है।